الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد. وعن طلق بن علي رضي الله تعالى عنه قال قال رجل مسست ذكري أو قال الرجل يمس ذكره في الصلاة أعليه الوضوء؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا إنما هو بضعة منك. أخرجه الخمسة وصححه ابن حبان. وقال ابن المديني هو أحسن من حديث بسرة. وعن بسرة بنت صفوان رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من مس ذكره فليتوضأ. أخرجه الخمسة وصححه الترمذي وابن حبان. وقال البخاري هو أصح شيء في هذا الباب. تو آج یہ جو حدیث پڑھی گئی ہیں اس میں پہلی حدیث جو ہے طلق بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے. طلق بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قال انہوں نے فرمایا قال رجل کہ ایک شخص نے یعنی ایک صحابی نے کہا مسست ذکری یعنی کس سے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی ایک شخص آئے اور انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا مسستو مس یا مسو مسن کے معنی چھونا ہاتھ سے کوئی چیز چھونا مس کے معنی چھونا ذکر کے معنی شرمگاہ یعنی صحابی نے کہا مسستو ذکری کہ میں نے اپنی شرمگاہ کو چھوا او قالا یا انہوں نے صحابی نے کہا الرجل یمس ذکرہ فی الصلاۃ کہ آدمی نماز میں اپنی شرمگاہ کو چھوتا ہے مس کرتا ہے چھوتا ہے اعلیہ الوضوء کیا اس آدمی پر وضو ہے یعنی اس پر وضو کرنا ضروری ہے اس سے اس کا یعنی شرمگاہ کو چھونے سے ذکر کو چھونے سے اس کا وضو ٹوٹ جاتا ہے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابی نے سوال کیا فتویٰ پوچھا. تو یعنی یا تو صحابی نے کہا کہ مسست راوی نے کہا کہ صحابی نے تو کہا اس طرح پوچھا کہ اللہ کے رسول میں نے نماز کی حالت میں اپنی شرمگاہ کو چھوا تو کیا اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے وضو کرنا پڑے گا یا کہا کہ الرجل یمس ذکرہ فی الصلاۃ یا آدمی نماز میں اپنی شرمگاہ کو ہاتھ سے چھوتا ہے تو کیا اس کی وجہ سے اس کا وضو ٹوٹ جاتا ہے علیہ الوضوء کیا اس پر وضو ہے. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا جب صحابی نے سوال کیا علیہ الوضوء کیا اس پر وضو ہے تو آپ نے کہا لا یعنی نہیں اس پر وضو نہیں ہے. انما ہوا بضعۃ منک یہ علت ہے بتا رہے ہیں اللہ رسول کی اس پر وضو کیوں نہیں یعنی اس سے وضو اس کا وضو نہیں ٹوٹے گا یا اس پر وضو واجب نہیں ہوتا ہے کیوں سبب کیا ہے علت کیا ہے یہ آگے بتا رہے ہیں. انما ہوا بضعۃ منک انما یہ حسر کے لیے آتا ہے اور ہوا سے مراد ہوا ضمیر لوٹے کس کی طرف ذکر کی طرف ذکر انما ہوا یعنی آدمی کی شرمگاہ تو ہے صرف کیا ہے بضعۃ کے معنی ہوتا ہے قطعۃ من اللحم گوشت کے ٹکڑے کو کہا جاتا ہے بضعہ گوشت کے ٹکڑے کو بضعۃ کہا جاتا ہے یا بضعۃ بھی کہا جاتا ہے. تو بضعۃ من کا وہ تو تمہارے جسم کا ایک ٹکڑا ہے انما ہوا بضعۃ من کا تمہارے جسم کا ایک کیا ہے ٹکڑا ہے جس طرح سے کہ ہاتھ ہے کان ہے ناک ہے اور جسم کے جو اعضا ہیں اسی طرح سے شرمگاہ بھی ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر یہ کہا کہ جس طرح سے جسم کے اور ٹکڑے ہیں اور حصے ہیں اس سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے کان کو چھونے سے ناک کو چھونے سے پیر کو چھونے سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے تو اسی طرح سے آدمی کی شرمگاہ بھی ہے اس کے جسم کا ٹکڑا حصہ ہے اس کو چھونے سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے اس کی وجہ سے وضو نہیں کرنا ہے. اخرجہ الخمسۃ وصححہ ابن حبان اس کو خمسہ نے روایت کیا ہے. بتا سکتے ہیں مشائخ خمسہ سے کون لوگ مراد ہیں؟ خمسہ سے کون مراد ہیں؟ اخرجہ الخمسہ احمد ابو داؤد ترمذی
नसाई इब्न माजा, वसहहु इब्न हिब्बान, और इब्न हिब्बान रहमतुल्लाह ने इस हदीस को सही करार दिया है। वकाल इब्न मदीनी, और अली इब्न मदीनी, अली बिन अब्दुल्लाह बिन मदीनी, ये इमाम बुखारी रहमतुल्लाह के शेख हैं, इमाम बुखारी के उस्ताद हैं, शेख हैं, और जिनके बारे में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह कहा करते थे, मस्तसगरतु नफ्सी इल्ला बैन यदै अली इब्न मदीनी, कि मैंने किसी भी उस्ताद, किसी भी आलिम के सामने अपने आप को छोटा नहीं पाया, छोटा नहीं महसूस किया, सिवाय अली इब्न मदीनी के। तो ये इलल के बहुत बड़े इमाम हैं, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह के बहुत बड़े शेख हैं। उसके बाद इस बात को जब इमाम बुखारी रहमतुल्लाह से जिक्र, इमाम बुखारी ने बात जब कही, तो लोगों ने जा करके अली इब्न मदीनी से कहा कि आपके बारे में आपके शागिर्द यानी इमाम बुखारी ऐसा कहते हैं कि यानी अली इब्न मदीनी से के यानी अली इब्न मदीनी के अलावा किसी के सामने मैंने अपने आप को छोटा महसूस नहीं किया, यानी अली इब्न मदीनी सबसे बड़े इनके उस्ताद थे, उनकी मजलिस में हाजिर होते थे, तो गया कि इमाम बुखारी अपने आप को इल्म में उनसे कमतर पाते थे। तो उन्होंने कहा कि दाऊ हादा फ़इन मुहम्मद इब्न इस्माइल लम यरा मिथला नफ्सहु मिथला नफ्सी, कि इस बात को छोड़ो, इमाम बुखारी ने तो, मुहम्मद इब्न इस्माइल ने तो अपनी जैसा इस दुनिया में किसी को देखा ही नहीं है, उन जैसा आलिम इस दुनिया में कोई इस वक्त गोया कि कोई है ही नहीं। तो ये इमाम बुखारी रहमतुल्लाह के उस्ताद हैं, अली इब्न मदीनी फरमाते हैं, हुआ अहसनु मिन हदीस बुसरा, ये हदीस तलक बिन अली रजी अल्लाह तआला की हदीस जो अभी हमने पढ़ी है, ये वाली हदीस बुसरा की हदीस से, जो आगे इसके बाद वाली दूसरी हदीस है इसके बाद, उस हदीस से ज़्यादा अहसन है, ठीक है, ज़्यादा बेहतर है, गोया कि ज़्यादा सह है, ज़्यादा सही है, ठीक है। अब दूसरी हदीस पढ़ लेते हैं, उसके बाद बात करते हैं दोनों हदीसों से मुतालिक मसला बयान करते हैं। दूसरी हदीस क्या है, बुसरा बिनत सफवान रज़ी अल्लाह अन्हा रिवायत करती हैं, अन्न रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन मस ज़करहु फलियतवद्दा, कि जिसने अपनी शर्मगाह को छुआ तो चाहिए कि वो वजू कर ले, तो वो वजू कर ले, अम्र का सेगा है, फल या तवद्दा, तो वो वजू करे, जिसने अपनी शर्मगाह को छुआ तो वो वजू करे। अखरजहुल खमसा वसहहु तिर्मिजी व इब्न हिब्बान वकाल अल बुखारी हुवा असहु शैइन फी हादल बाब, इसको भी खमसा ने रिवायत किया है, इमाम तिर्मिजी ने इसको, इब्न हिब्बान ने इसको सही करार दिया है, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, हुवा असहु शैइन फी हादल बाब, कि ये हदीस इस बाब में यानी मस्से ज़कर नाक़िज़े वज़ू है कि नहीं है, मस्से ज़कर नाक़िज़े वज़ू है कि नहीं है, इस मसले में सबसे सही तरीन हदीस है। ये इस बाब में जितनी हदीसें मरवी हैं कि मस्से ज़कर नाक़िज़े वज़ू है कि नहीं है, किसी में है कि है, किसी में है कि नहीं है, तो इस तरह की जो रवायतें हैं मस्से ज़कर के ताल्लुक से, इन तमाम रवायतों में सबसे सही तरीन रवायत, सबसे ज़्यादा सही रवायत बुसरा बिनते सफवान की यह हदीस है। ये कौन कह रहे हैं, इमाम बुखारी कह रहे हैं, और इमाम बुखारी के उस्ताद क्या कह रहे हैं कि नहीं, तलक बिन अली वाली रिवायत ज़्यादा सही है, ठीक है मशाइख। अब देखिए दोनों हदीसों को देखिए, पहली हदीस से क्या मालूम हुआ कि मस्से ज़कर नाक़िज़े वुज़ू नहीं है, यानी शर्मगाह को छूने से वजू नहीं टूटता है। दूसरी हदीस से पता चलता है कि नहीं, जिसने अपनी शर्मगाह को छुआ तो उससे वजू टूट जाता है। अब मशायख दोनों हदीसों में तआरुज़ है कि नहीं, एक में कहा जा रहा है कि मस्से ज़कर नाक़िज़े वजू है, दूसरे से पता चलता है कि मस्से ज़कर नाक़िज़े वजू नहीं है। अब क्या किया जाए, क्या कहेंगे आप लोग, मस्से ज़कर नाक़िज़े वज़ू है कि नहीं है, बोलते क्यों नहीं आप लोग, है नाक़िज़े वज़ू? तो जिस हदीस में अल्लाह ने फरमाया कि नाक़िज़े वज़ू नहीं है, वो तो तुम्हारे जिस्म का एक टुकड़ा है, जैसे और आज़ा है जिस्म के और हिस्से हैं उसी तरह से वो भी है, उनको छूने से वज़ू नहीं टूटता, तो उससे भी नहीं वज़ू टूटता है, तो इसके बारे में क्या कहेंगे।
किस तरह दूसरी हालत में? यानी परेशानी की हालत में आदमी छू सकता है, किस तरह से परेशानी की हालत में छू सकता है? तो देखिए, जब अहादीस के दरमियान तआरुफ होता है, ठीक है, पहले समझ लीजिए इसको, जब दो अहादीस के दरमियान या इस तरह कई अहादीस में आपस में जब टकराव होता है, तआरुफ होता है, जिसको तआरुफ कहा जाता है इस्तिलाह में, तो सबसे पहले क्या किया जाता है? सबसे पहले दोनों हदीसों का कोई इस तरह से माना बताया जाए, कोई ऐसा हल निकाला जाए कि दोनों हदीसों पर अमल हो जाए, इस पर भी अमल हो जाए और उस पर भी अमल हो जाए। सबसे पहले नंबर पर यह काम किया जाएगा, ठीक है मशाइख, गौर से सुनिए। जब भी हदीस में टकराव होता है तो सबसे पहले नंबर पे क्या वाजिब होता है? कि दोनों हदीसों में तत्बीक दी जाए, दोनों हदीसों को मिला दिया जाए। इस तरह से मिलाने का मतलब क्या है? कि दोनों हदीसों का ऐसा मतलब और माना निकाला जाए, बयान किया जाए कि दोनों हदीसों पर अमल हो जाए और टकराव दूर हो जाए, ठीक है। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि कोई हल नहीं निकलता है, दोनों में तत्बीक जिसको कहते हैं या जमा करना, दोनों को मिलाना या दोनों पर अमल, ये मुमकिन है ही नहीं। तब दूसरे नंबर पे क्या किया जाएगा? दूसरे नंबर पे ये किया जाएगा कि नस्ख की बात ये पता लगाया जाएगा कि क्या ये दोनों हदीसों में से कोई हदीस नासिख है, वो मनसूख तो नहीं है, ठीक है। और इसके पता लगाने का अलग तरीका है, कई उमूर से इसको जाना जाता है। मसलन हमें पता चला कि अल्लाह के रसूल ने खुद पहले फरमाया था, बाद में आपने फरमाया कि नहीं ऐसा ऐसा है, तो या किसी सहाबी ने कहा कि अल्लाह के रसूल ने पहले फरमाया था, ठीक है, ये बाद में फरमाया, या हमें तारीख से पता चला कि ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में जब थे हिजरत से पहले आपने फरमाया था, यह हिजरत के बाद आपने फरमाया, या अल्लाह के रसूल जब हिजरत के मौके से मदीना आए तो आपने यह हुक्म दिया, फिर फतह मक्का के मौके से आपने ये फरमाया, या आखिरी उम्र में आपने ये फरमाया। तो इससे क्या पता चलता है कि ये पहले का हुक्म है और ये दूसरे का हुक्म है। लिहाजा जब जमा तत्बीक मुमकिन ना हो तो जो पहले वाली हदीस होगी उसको क्या करेंगे, वो मनसूख हो जाएगी, और जो बाद की रिवायत और हदीस होगी वो नासिख हो जाएगी। तो नासिख पर अमल किया जाएगा और मनसूख को छोड़ दिया जाएगा, ठीक है मशायख। ये दूसरे नंबर पर किया जाएगा जब जमा मुमकिन ना हो, तत्बीक मुमकिन ना हो, तआरुज ना दूर हो, तब ऐसी सूरत में नस्ख की बात करेंगे। तो अगर पता चल जाए कि फला हदीस पहले की है, फला हदीस बाद की है, तो बाद वाली हदीस को ले लिया जाएगा, उस पर अमल किया जाएगा, पहले वाली हदीस को जो पहले की है उसको छोड़ दिया जाएगा, उस पर अमल नहीं किया जाएगा, यानी उसको कहते हैं मनसूख है। अब अगर कभी ऐसा पता ही ना चले कौन हदीस पहले की है कौन हदीस बाद की है, भी नहीं मालूम हो रहा है, तो क्या करेंगे? ना तो जमा का इम्कान है, ना तो पता चल रहा है कि हदीस पहले की है कि बाद की है, कुछ नहीं पता चलता है, कहीं से मालूम ही नहीं होता है। तब ऐसी सूरत में तीसरे नंबर पे क्या किया जाएगा? तरतीब से ऐसे तीसरे नंबर पे क्या, जब ऐसा मुमकिन ना हो तो तरजीह की सूरत अपनाएंगे। तरजीह, देखा जाएगा कि इन दोनों हदीसों में कौन हदीस राजह है और कौन मरजूह है। मसलन इस हदीस को बहुत सारे सहाबे कराम ने रिवायत किया, कई सहाबा ने इसको रिवायत किया है, ठीक है, और इस हदीस के जो रवात हैं उनकी तादाद कम है। तो जिसको बहुत सारे सहाबा ने रिवायत किया है उसके, या उसके जो रवात हैं ताबईन और बाद के जो तबकात हैं उसमें रवात की तादाद बहुत ज़्यादा है और इसमें तादाद उतनी कम है, तो लिहाजा उसको राजह करार दे दिया जाएगा। या इसके रवात जो है बहुत सब सिका हैं, इसमें जो रवात हैं उस दर्जे के नहीं है इसके रवात, तो जिसके रवात ज़्यादा सिका होंगे उनको तरजीह दी जाएगी उस रिवायत पर जिसके रवात क्या हैं, सिका तो हैं लेकिन उनका दर्जा उनसे कम है। तो ऐसी सूरत में जो राजह हदीस होगी उसको ले लिया जाएगा, उस पर अमल किया जाएगा, जो हदीस मरजूह होगी उसको छोड़ दिया जाएगा। लेकिन ये भी ना पता चले दोनों हदीसें बराबर हैं, जितनी कवी ये हदीस है उतनी कवी ये भी सही हदीस है, ये भी सही हदीस है, ये भी सही बुखारी में, ये भी सही बुखारी में, ये भी सही मुस्लिम में, ये भी सही मुस्लिम में, सब बराबर हैं, तब क्या किया जाएगा? तो ऐसी सूरत में दोनों हदीसों पर अमल करने से तवक्कुफ अख्तियार किया, यानी हम दोनों हदीसों पर अमल नहीं करेंगे यहाँ तक कि तरजीह की कोई सूरत निकल आए, ठीक है मशाइख।
ये कब होता है? जब दो अहादीस के दरमियान तआरुज हो तो ये तरीका है, इस तरह से तरतीबवार ऐसे करना है, सबसे पहले जमा की सूरत। तो इस हदीस के जहाँ इन दोनों हदीसों के माबैन जो तआरुज है, इस हदीस के ताल्लुक से उलमा के कई यानी तरीक़े हैं इस हदीस पर। कुछ लोगों ने तरजीह की सूरत अपनाई है और कुछ लोगों ने जमा की सूरत अपनाई है। तो जमा की जो बात है, जमा का दो तरीक़ा लोगों ने जिक्र किया है इन दोनों हदीसों के दरमियान। सबसे पहले तरीक़ा यह है कि मस्से ज़कर बग़ैर किसी हायल के, अगर कोई आदमी डायरेक्ट शर्मगाह को छूता है बग़ैर किसी हायल के तो उसका वजू टूट जाएगा, ठीक है। और अगर कपड़े के ऊपर से बीच में कोई चीज़ हायल है, कपड़ा है, कोई और चीज़ है, ऊपर से छूता है, जैसा कि रिवायत में आता है अर्रजुलु यमस्सु ज़करहु फिस्सलाती, कि आदमी नमाज में अपनी शर्मगाह को छूता है, तो नमाज में आदमी कैसे शर्मगाह को छूएगा? कपड़े के ऊपर से तो छूएगा, या कपड़ा उठा करके खोल करके छूएगा, कपड़े के ऊपर से ही छूएगा। तो इससे पता चलता है कि अगर कोई शख्स कपड़े के ऊपर से यानी बीच में हायल है और शर्मगाह को छूता है तो उससे वजू नहीं टूटेगा, और अगर बिदून हायल बग़ैर किसी हायल के डायरेक्ट छूता है शर्मगाह को तो उससे उसका वजू टूट जाएगा। तो दोनों हदीसों पर अमल होगा कि नहीं? तो लिहाजा जिस हदीस में ये कहा गया है कि तुम्हारे जिस्म का टुकड़ा है, तो क्या कि उससे मुराद ये है कि आदमी अगर हायल के साथ छूता है, और जिस हदीस में ये कहा गया है कि यानी वजू टूट जाता है, तो गोया कि डायरेक्ट छूता है तो ठीक है। और दूसरा तरीका है तत्बीक, एक तो पहला तरीका हो गया, दूसरा तरीका तत्बीक का ये है, बाज़ अहले इल्म कहते हैं कि नहीं, मस्से ज़कर शहवत के साथ नाक़िदे वजू है। अगर शहवत के साथ कोई शख्स शर्मगाह को यानी बग़ैर हायल के शहवत के साथ छूता है तब उसका वजू टूट जाएगा, नाक़िदे वजू होगा, और अगर बग़ैर शहवत के छूता है तो जैसे कान है, नाक है और जिस्म के अज़ा, उसके छूने से वजू नहीं टूटता है, इसी तरह से शर्मगाह को भी अगर आदमी छूए बग़ैर शहवत के तो उसका वजू नहीं टूटेगा। लेकिन शहवत के साथ अगर छूता है तो उससे वजू टूट जाएगा, ठीक है, क्योंकि उसमें तो आमतौर यानी इस बात का ज़्यादा गालिब गुमान है कि शहवत के साथ आदमी अगर शर्मगाह को छूता है तो मज़ी वगैरह के खुरूज का इम्कान है, और इससे पहले पढ़ चुके हैं कि मज़ी ये नाक़िज़े वजू है, मज़ी का खुरूज ये नाक़िज़े वजू है। और कुछ उलमा ने, ये तो जमा की बात हो गई, कुछ उलमा ने कहा है कि यहाँ पर तरजीह की सूरत अपनाई है उन्होंने, तरजीह की सूरत, लिहाजा वो बुसरा बिनते सफवान की रिवायत जो है उसको राजह मानते हैं, क्योंकि उसको कई सहाबा ने और उसको रिवायत करने वाले जो सहाबा हैं उनकी तादाद ज़्यादा है, लिहाजा इस रिवायत को राजह मानते हैं और कहते हैं कि मस्से ज़कर ये नाक़िदे वुज़ू है, हायल के साथ यानी बग़ैर हायल के अगर कोई डायरेक्ट शर्मगाह को छूता है तो कहते हैं ये नाक़िदे वुज़ू है, और जो दूसरी रिवायत है तलक बिन अली वाली रिवायत, इसको मरजूह मानते हैं, इसको मरजूह मानते हैं, और दूसरी बात ये कहते हैं कि अहवत इसमें एहतियात ज़्यादा है, यानी अगर कोई आदमी शर्मगाह को छूता है और वजू कर ले तो इसमें ज़्यादा बेहतर है, एहतियात इसमें ज़्यादा है, लिहाजा आदमी एहतियात पर अमल करे। और दूसरे ये कहते हैं, क्योंकि देखिए बुसरा बिनते सफवान वाली जो रिवायत है उसमें असल से मुंतकिल किया जा रहा है, असल क्या है? असल ये है कि कोई भी चीज़ छूने से वजू नहीं टूटता है, है कि नहीं? तो जो तलक बिन अली वाली रवायत है उसमें क्या है कि उसमें जो हुक्म पहले था वही हुक्म बाद में बाकी है, तो उसमें कोई नया मसला मालूम हुआ नहीं, उस हदीस से कोई नया फ़ायदा हासिल हुआ? जो पहले हुक्म था कि मस्से ज़कर नाक़िदे वज़ू नहीं है, हाँ मस्से ज़कर नाक़िदे वज़ू नहीं है, उसमें कोई नई बात नहीं मालूम हुई, लेकिन बुसरा बिनते सफवान की जो रिवायत है उससे पता चलता है कि पहले क्या था, यानी असल ये है कि नाक़िदे वज़ू नहीं है, उस असल से फेर दिया गया कि मस्से ज़कर नाक़िदे वज़ू है। तो एक में नफ़ी की जा रही है और एक में क्या है, इस्बात है। तो जब इस तरह से नफ़ी और इस्बात में तारुद हो जाए तो
मुसबित को मुकद्दम किया जाता है नाफी पर, ठीक है, इस बात को मुकद्दम किया जाएगा नफी पर, लिहाजा इनकी रिवायत को मुकद्दम किया जाएगा। तो कई और एतबारात से इस तरह से तरजीह की लोगों ने सूरतें निकाली हैं, जिससे कहते हैं कि मस्से ज़कर ये नाक़िज़े वज़ू है। और कुछ उलमा ने एक भी बात कही है कि इसमें यानी मस्से ज़कर ये नाक़िज़े वज़ू है, लेकिन वज़ू करना वाजिब नहीं है। दोनों रिवायतों पर जमे की सूरतें निकाली है कि जिसमें यह कहा गया है कि नाक़िज़े वज़ू है, वहाँ पर वज़ू करना ये वजूब की बात नहीं है, यानी जो कहा गया कि उस पर वजू है तो ये वाजिब नहीं है वजू करना। फलियत वब्दा वाली जो रिवायत है, यहाँ का अम्र जो है वजूब के लिए बल्कि क्या है, इस्तेहबाब के लिए मानते हैं इसको, इस अम्र को इस्तेहबाब के लिए मानते हैं, ठीक है। और इस्तेहबाब से वजूब से इसको इस्तेहबाब की तरफ फेर दिया किस रिवायत ने, तलक बिन अली वाली रिवायत ने, जिसमें अल्लाह ने कहा कि ये उस पर वजू नहीं है, यानी उस पर वजू वाजिब नहीं है, आदमी पर वजू वाजिब नहीं है, हाँ कर ले तो ये बेहतर है, औला है, अफजल है, ठीक है मशायख। तो क्या पता चला आप लोगों को, क्या मालूम हुआ, बहुत सारी बातें होंगी इसमें, क्या मस्से ज़कर नाक़िज़े वुज़ू है, मस्से ज़कर नाक़िज़े वुज़ू नहीं है, तो जो सही बात मुझे जो राजह मालूम होता है इसमें कि मस्से ज़कर ये जो है इससे आदमी पर वज़ू वाजिब नहीं होता है, यानी नाक़िज़े वज़ू नहीं है, लेकिन मुस्तहब है कि आदमी वज़ू कर ले, मुस्तहब है, औला और अफजल है, और रहमत भी यही है कि आदमी क्या करे वज़ू कर ले, लेकिन उस पर वज़ू करना वाजिब नहीं है। इन तमाम यानी अकवाल में या जो जमा की या तरजीह की जो सूरत निकाली गई है, इसमें सबसे बेहतर ये मालूम होता है कि तलक बिन अली वाली मेरे हिसाब से, मैं जो समझता हूँ, और बहुत सारे उलमा ने कहा है कि अगर हायल के साथ बिदून हायल हो तो ऐसी सूरत में अगर बिदून हायल कोई अगर डायरेक्ट शर्मगाह को छूता है तो उसका वजू टूट जाएगा, और उसके लिए क्या हो जाएगा, वजू करना वाजिब होगा, ठीक है। तो लेकिन बेहतर जो मुझे इसमें सबसे मालूम होता है दलील की रोशनी में, और जो जमा की जो सूरत है कि तलक बिन अली वाली जो रिवायत है उसमें अल्लाह उसने कहा कि वज़ू उस पर वाजिब नहीं है, और दूसरे में जो कहा कि वज़ू है उस पर फलियतवद्दा, तो यहाँ पर अम्र जो है ये वजूब के लिए नहीं है, ये इस्तेहबाब के लिए है, यानी आदमी वज़ू कर ले बेहतर है, औला है, उसके लिए अफजल है, लेकिन उससे वज़ू उस पर उसके ऊपर वज़ू वाजिब नहीं होता है, ठीक है। और कोई अगर इश्काल हो, कुछ ना समझ में आया हो तो पूछ सकते हैं।